करते हैं। भरतपुर से ब्रेकिंग न्यूज आपको बताते हैं। खांसी की सिरप पीने से एक और बच्चे की मौत की जानकारी मिल रही है। वैर के लुहासा गांव में एक बच्चे की मौत हो गई। परिजनों का आरोप कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फन सिरप पीने से बच्चे की मौत हुई है। परिजनों के आरोप पर चिकित्सा विभाग का बयान सामने आ गया है। रोगी के पर्चे में डेक्स्ट्रोमेथोर्फन सिरप का उल्लेख नहीं मिला। 23 सितंबर को बच्चे को खांसी की समस्या हुई थी। गांव के ही प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र लेकर परिजन पहुंचे थे। पीएससी में बच्चे को देखने के बाद खांसी की सिरप दी गई। सिरप पिलाने के बाद बच्चे की तबीयत बिगड़ गई और जनाना अस्पताल से जयपुर रेफर करना पड़ा। 27 सितंबर को जेके लोन अस्पताल में इलाज के दौरान बच्चे ने दम तोड़ दिया। बेहद छोटा ये बच्चा नजर आ रहा है। 1.5 से 2 साल का ये बच्चा दिख रहा है। एक और बच्चे की मौत हो चुकी है। आपको बता दें कि इस कफ सिरप के पीने से 2 बच्चों की तो पहले ही मौत हो चुकी है, इसकी पुष्टि हो चुकी है। अब एक और बच्चे की मौत की जानकारी मिल रही है। वैर के लुहासा गांव में एक बच्चे की मौत हुई डेक्स्ट्रोमेथोर्फन सिरप पीने से, ऐसा परिजनों का आरोप है। हालांकि चिकित्सा विभाग का इस पर बयान आया है सामने। उनका कहना है कि रोगी के पर्चे में डेक्स्ट्रोमेथोर्फन सिरप, जो कि विवादित सिरप है जिस पर रोक लगा दी गई है, उसका उल्लेख नहीं मिला है। दीपक हमारे संवाददाता इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। दीपक, सच्चाई क्या है? लेकिन ये खबर हिला देने वाली है कि इस सिरप के पीने से एक और बच्चे की मौत। देखिए, बिल्कुल ये बैर इलाके का जो लुहासा गांव है वहां का मामला है और एक बच्चे की जो मौत हुई है उसके पूरे मामले में परिजनों का आरोप है कि बच्चे की जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फन सिरप है उसके खांसी की सिरप पीने से मौत हुई है। जबकि चिकित्सा विभाग का कहना है कि जो पर्चा उनको दिया गया था, रोगी पर्चा, उसमें कहीं भी उस सिरप का उल्लेख नहीं है और पूरे मामले की जांच करा ली गई है। बच्चे की तबीयत खराब थी, उसके बाद उसे जनाना अस्पताल लाया गया जहां से जयपुर रेफर कर दिया गया। परिजनों से हमारी बात हुई तो परिजनों का कहना है कि खांसी की सिरप जो सरकारी अस्पताल से मिली थी, उस खांसी की सिरप पीने के बाद बच्चे की तबीयत बिगड़ी और उसके बाद उसे जनाना अस्पताल लेकर के गए जहां से उसे जयपुर रेफर कर दिया गया और 27 सितंबर को बच्चे की मौत हो गई। इस मामले में जो सीएमएचओ है डॉक्टर गौरव कपूर, उनका कहना है कि हमने लगभग जो 65,000 के लगभग जो ये सिरप थी इसका वितरण हुआ था पूरे जिले में, जिसमें से 60,000 के लगभग वापस मंगा ली गई। 5,000 के लगभग जो बटी है उसमें से 2-4 जगह जो मामले आए हैं उनकी सभी जांच कराई गई है। जैसे सेवर का मामला आया और बयाना के कलसाड़ा का मामला आया, तो उन्होंने कहा कि सभी जो चिकित्सा अधिकारी हैं सीएससी पर, पीएससी पर, उन सभी को निर्देश दिए गए और ये दवाई पूरी वापस मंगा ली गई थी। दीपक, लेकिन ये तो वो हुआ ना कि जिस स्टॉक था उसको वापस मंगा लिया गया, लेकिन जो स्टॉक डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है, परिजनों घरों तक पहुंच चुका है, उसका क्या? वो तो अवेक है नहीं, जागरूक है नहीं पेरेंट्स की ये दवाई नहीं देनी है। देखिए, वो जो अस्पताल में डाटा है उसके आधार पर जो दवाई जो सिरप है उनको दी गई है, उसके आधार पर उनको चिन्हित करके, आइडेंटिफाई करके उनको भी सूचनाएं पहुंचाई जा रही है कि आप इसका सेवन ना करें। वैसे हालांकि उन्होंने सोशल मीडिया और मीडिया के जरिए भी अपील की है कि जो दवाई, जो खांसी की सिरप उनके पास पहुंची है उसका सेवन ना करें। और लगातार ये जो लुहासा का मामला आया है इसमें चिकित्सा विभाग का कहना है कि पूरे मामले की हमने जांच करा ली गई है। ऐसा जो उनको रोगी का पर्चा है, जिस बच्चे की मौत हुई है उसका जो पर्चा है उसमें किसी प्रकार की इस तरह की जो कोई दवाई है उसका उल्लेख नहीं है। मौसमी बीमारियों का उल्लेख किया और उसमें उल्लेख किया गया है जिसमें जो दवाई दी गई थी उन सभी का पर्चा में रिकॉर्ड है। ये जो सीएमएचओ है डॉक्टर गौरव कपूर, उनका कहना है। अच्छा दीपक, आपने जो प्रिस्क्रिप्शन का भेजा है पेपर, तो वो जो हम दिखा रहे हैं वो डॉक्टर के रेफर के थ्रू ही है, आप ये बता रहे? बिल्कुल, वो डॉक्टर जो सीएमएचओ है डॉक्टर गौरव कपूर, उनके द्वारा हमें भेजा गया है कि ये बच्चे को दवाई दी गई और इस पर्चे में कहीं भी डेक्स्ट्रोमेथोर्फन सिरप का उल्लेख नहीं है। ये पर्चा उसी बच्चे का है जिसकी मौत हुई है। तो उन्होंने कहा कि जो डिस्क्रिप्शन में है उसमें इस ठीक है, प्रिस्क्रिप्शन की बात हमने मान ली, लेकिन जेके लोन अस्पताल में जो इलाज के दौरान बच्चे ने दम तोड़ा है उसके पीछे क्या रीजन बता रहा है अस्पताल?
देखिए, उनका ये कहना है कि बच्चे की किस तरह से तबीयत खराब थी, क्या जांचों में आया, ये तो परिजन ही बता सकते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि प्राथमिक तौर पर बच्चे को जब बैर अस्पताल में लेकर के आए परिजन, वहां पर जब चिकित्सक ने उसको देखा तो उसके बाद जो मौसमी बीमारियों का जो अंदाजा लगा, उसके आधार पर दवाई दे दी गई और उसके बाद जब बच्चे की तबीयत बिगड़ी तो जनाना अस्पताल लेकर के पहुंचे परिजन, जहां से उसे गंभीर स्थिति में जयपुर के लिए रेफर कर दिया गया था। ये 24 तारीख का पूरा मामला है और 27 सितंबर को बच्चे की मौत हो जाती है। ये दीपक, क्या इनके घर से इस सिरप की बरामदगी हुई है जिस सिरप पर हल्ला मचा हुआ है, जानलेवा जो सिरप है? देखिए, चिकित्सा विभाग का ये भी कहना है कि जो परिजन है उनसे हम बार बार ये कह रहे हैं कि ये सिरप आप हमें दिखाइए, ये सिरप की अगर आपको खाली बोतल है तो वो हमें दिखाइए, लेकिन घर पर इस प्रकार की कोई भी बोतल चिकित्सा विभाग को नहीं मिली है और परिजनों का भी कहना है कि ये बोतल हमारे पास नहीं है। जो दूसरी बोतल है, खांसी की ही सिरप उसे माना जाता है, जैसे कोल्ड कप बोला जाता है, वो उस प्रकार की उनको एंटी कोल्ड बोला जाता है, वो उनको दी गई थी। तो वो एंटी कोल्ड की जो सिरप की जो खाली बोतल है वो उनके पास में मौजूद है, लेकिन वो उससे मैच नहीं कर रही है। और जो खाली बोतल है वो डिस्क्रिप्शन है, उसमें लिखी हुई बोतल है, वही यहाँ पर देखने को मिल रही है। जो जिस सिरप का हल्ला मचा हुआ है कि इसके पीने से बच्चों की तबीयत खराब हो रही है, बच्चों का स्वास्थ्य खराब हो रहा है। यहाँ पे विरोधाभास नजर आ रहा है, लेकिन जरूरी ये भी है सच्चाई तक पहुंचा जाए और ये समझा जाए कि आखिरकार इस बच्चे की मौत कैसे हुई है, क्योंकि तमाम परिजन अब डरे हुए हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्फन इस सिरप की वजह से। शुक्रिया तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए।